राम राम भाई सारे भाई ना। लो भाई लोकेशन पे हम पहुंच गए, जहाँ पुरानी लोकेशन अपनी जहाँ टोचन करते हैं वहीं हम पहुंच गए। आपसे दिखा देता हूँ, ट्रैक्टर भी आ चुके हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। ना भाई ना। मैं चमड़ गए, मैं चढ़िया बढ़िया गुंडिया ने सिंह फंस गए। उतर गए झटका देना कटाई करता भाई है। ओ कटाई लिख रहा यार, पागल हो गए। कटाई करते ट्रैक्टर की। कटाई नहीं हो, टायर खराब हो जाएंगे, टायर खराब हो जाएंगे भाई। कटाई करा अभी मजा आएगा ना भिड़ो। रोक लगे प्रधान